हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको कुछ और नए इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फैक्ट नंबर 5। डॉग्स कैन लर्न टू रिकॉग्नाइज अ वोकैबुलरी ऑफ 165 वर्ड्स। डॉग्स को भी वोकैबुलरी सिखाई जा सकती है। अगर एक ही तरह का काम करते समय हर बार हम उन्हें एक ही वर्ड का यूज़ करें तो इस तरह से डॉग्स को लगभग 165 वर्ड्स तक सिखा सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि वो भी बोलने लग जाएंगे। मेरे कहने का मतलब ये है कि हम जो उन्हें कहेंगे वो भी समझ पाएंगे कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। फैक्ट नंबर 4। वाटर मेक्स डिफरेंट साउंड्स डिपेंडिंग ऑन इट्स टेम्परेचर। जैसे जैसे पानी का टेम्परेचर चेंज होता है उसी तरह पानी से निकलने वाली आवाज़ भी चेंज होती है। अगर हम एक साइड ठंडा पानी लें और दूसरी साइड गर्म पानी लें तो दोनों से निकलने वाली आवाज़ अलग अलग होगी। फैक्ट नंबर 3। इंडियाज फर्स्ट प्रेसिडेंट ओनली टुक 50% ऑफ हिज सैलरी। इंडिया के पहले प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अपनी सैलरी का ओनली 50% ही लेते थे और उनके 12 ईयर टेन्योर में उन्होंने अपनी सैलरी का ओनली 25% लिया था। फैक्ट नंबर 2। ई इज़ द मोस्ट कॉमनली यूज्ड अल्फ़ाबेट। ई एक ऐसा अल्फ़ाबेट है जो इंग्लिश लैंग्वेज में सबसे ज़्यादा बार यूज़ किया जाता है। एंड क्यू इज़ द लीस्ट कॉमनली यूज्ड अल्फ़ाबेट। क्यू एक ऐसा अल्फ़ाबेट है जो इंग्लिश लैंग्वेज में सबसे कम बार यूज़ किया जाता है। फैक्ट नंबर 1। साइंस डे इन स्विट्ज़रलैंड इज डेडिकेटेड टू डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम। इंडिया के एक्स प्रेसिडेंट डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम इतने महान साइंटिस्ट थे कि स्विट्ज़रलैंड ने अपना साइंस डे उनको डेडिकेट किया हुआ है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए एंड प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड press the bell icon for the latest updates. Thanks for watching this video. Take care. Bye bye.